काफ़ी ज़्यादा लोगों को सपना होता है कि उन्हें एरोप्लेन में सफ़र करने का मौका मिले और विंडो सीट मिल जाए तो क्या ही कहना। पर क्या आप जानते हैं कि विंडो सीट में बगल में जो विंडो लगी होती है उसके अंदर एक छोटा सा होल होता है, जैसे कि ब्लीड होल कहा जाता है। और आज मैं आपको बताऊंगा कि उस ब्लीड होल को बनाने के पीछे का क्या कारण होता है। आपको बता दें कि प्लेन को बनाते वक्त उसकी सेफ्टी का खास ध्यान रखा जाता है, इसीलिए विंडो को 3 लेयर के अंदर तैयार किया जाता है। पहली लेयर प्रेशर को मेंटेन करती है, बीच वाली लेयर जो दबाव के अंतर को संभालती है, और तीसरी अंदर बैठे यात्रियों से बाकी की 2 लेयरों की रक्षा कर सके। वैसे जब प्लेन हवा में होता है तो प्लेन के बाहर का प्रेशर प्लेन के अंदर के प्रेशर से काफी ज्यादा होता है, जिससे सीधा दबाव उनकी खिड़कियों पर पड़ता है। इसीलिए खिड़कियों के अंदर छोटा सा छेद बनाया जाता है ताकि हवा अंदर से पास हो सके और खिड़कियों को टूटने से बचाया जा सके।